पापा नया स्मार्ट फ्रिज आया है। हेलो फैमिली। मैं सब याद रखता हूँ। बस याद रखना, बोलना मत। आज से सब डाइट पर। मॉम ने भी आज डाइट ब्रेक की। फ्रिज म्यूट करो। सच बोलना बुरी बात कब से हो गई? मेरा बिस्किट का पैकेट कौन खाया? ग्रैंडपा। रिसर्च के लिए। वो रिसर्च मेरा था। लास्ट नाइट 2:17 AM। बस पापा ने चॉकलेट ली। ये फ्रिज अपडेट क्यों बोलता है? इस फ्रिज से ज्यादा चुप रहने वाला फ्रिज लाओ। साइलेंस मोड अवेलेबल आफ्टर फैमिली ऑनेस्टी।